ना मैनू कर दी नहीं पुछना दोबारा वे रोटियां पकाई ना मेरे गाने गाई आज उसदा दीदार मैनू हो गया ना गल मेरे वस दी रही ओके गाइस आपने यहाँ पे साउंड एक्सपीरियंस सुना. व्हाट डू यू गाइस थिंक अबाउट द साउंड यार. मतलब यार मजा आ जाता है. काफी ज्यादा लाउड है. 210 वॉट की आउटपुट जो है भाई वो क्रेजी है. एंड अगर ये ऐसे दो स्पीकर एक साथ मिल जाए और अगर आप TWS का मजा यहाँ पे उठाओगे तो भाई फिर तो यहाँ पे काफी ज्यादा एक फन जो है वो आपको यहाँ पे मिलने वाला है. मतलब फिर पार्टी करने से तो भाई कोई भी आपको रोक नहीं सकता.